हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। वेलकम टू यात्री ट्रेवल्स। आज मैं ट्रेवल कर रहा हूँ जीरकपुर के गोडाउन रोड पे, जो कि कनेक्ट करता है एयरपोर्ट को। बाय गॉड, जिन लोगों का सपना है जीरकपुर में घर लेने का, उनको ये वीडियो देखनी चाहिए और सोचना चाहिए कि जहाँ पे उन्होंने गुजर बसर करना है या जहाँ पे उन्होंने रहना है, वहाँ उनकी फैमिली भी रहेगी, बच्चे रहेंगे, बुजुर्ग रहेंगे, घर की महिलाएं रहेंगी। और अगर वो स्किल्ड है, अगर वो गाड़ी चलाना जानते हैं, तब तो ठीक है। और गाड़ी चलाना भी इतना रिस्की है कि बोलने की बात नहीं। ये हालात में क्या आप अपनी फैमिली को ऐसे घर से बाहर भेजेंगे अकेले? सोचिए दोस्तों कि क्या ऐसी जगह पे घर लेने का कोई फ़ायदा है? धन्यवाद दोस्तों।